जीवन की बंटू का मन हो जाए, लौटे कविता की ओर, दिल बोले दिल बोले, हर दिल बोले दिल बोले वंस मोर। समरसता के पुष्प खिलाना अच्छा लगता है, समरसता के पुष्प खिलाना अच्छा लगता है, आशाओं के दीप जलाना अच्छा लगता है। समरसता के पुष्प खिलाना अच्छा लगता है, आशाओं के दीप जलाना अच्छा लगता है। और संस्कृत और सभ्यता अपनी अद्भुत है प्रतिभा, संस्कृत और सभ्यता अपनी अद्भुत है प्रतिभा, जन जन तक इसको पहुंचाना अच्छा लगता है। और मुझे क्या अच्छा लगता है, 4 पंक्तियों में बताती हूँ कि असहायों को गले लगाना अच्छा लगता है, असहायों को गले लगाना अच्छा लगता है, प्रेम सुधा उन पर बरसाना अच्छा लगता है। असहायों को गले लगाना अच्छा लगता है, प्रेम सुधा उन पर बरसाना अच्छा लगता है। और क्या बतलाऊं प्रतिभा ऐसी कुछ एक बातों से, क्या बतलाऊं प्रतिभा ऐसी कुछ एक बातों से, लोगों के दिल में रह जाना अच्छा लगता है। और एक गीत माँ को समर्पित करते हुए पढ़ती हूँ। एक नवविवाहित युवक अपनी नवविवाहिता पत्नी से क्या कहता है, सुनिएगा कि सुनो प्रिय ना समझी में तुम मत करना आघात, सुनो प्रिय ना समझी में तुम मत करना आघात, और मेरी माँ से ऊंचे स्वर में कभी न करना बात। सुनो प्रिय ना समझी में तुम मत करना आघात, और मेरी माँ से ऊंचे स्वर में कभी न करना बात। यूँ तो सभी की माँ पूजनीय होती हैं, सम्माननीय होती, लेकिन इसमें ऐसी क्या विशेष बात है जो अपनी पत्नी से कहना पड़ रहा है। पंक्तियां निवेदित करती हूँ कि निठुर नियति ने छीन लिया जब सिर से पितु का साया, निठुर नियति ने छीन लिया जब सिर से पितु का साया, पीड़ाओं के वृहत सिंधु में लगी डूबने काया, और संबंधों की फहरिस्तों से कोई काम ना आया, संबंधों की फहरिस्तों से कोई काम ना आया, और रिक्त उदर की बेचैनी को माँ ने शांत कराया। और मुझे खिला खुद सोई ऐसे जाने कितनी रात, मुझे खिला खुद सोई ऐसे जाने कितनी रात, और मेरी माँ से ऊंचे स्वर में कभी न करना बात। और आगे की पंक्तियां निवेदित करती हूँ कि माँ का वैधव्य उन्हें अक्सर, माँ का वैधव्य उन्हें अक्सर करता था अपमानित, माँ का वैधव्य उन्हें अक्सर करता था अपमानित, सामाजिक मंगल कार्यों से होती थी निष्कासित। माँ का वैधव्य उन्हें अक्सर करता था अपमानित, सामाजिक मंगल कार्यों से होती थी निष्कासित, मगर किसी का हाथ न थामा बस मेरे ही खातिर, मगर किसी का हाथ न थामा बस मेरे ही खातिर, धैर्य और संकल्प शक्ति से किया शिखर पर ये सिर, और सृजन स्वामिनी ने हर क्षण की ममता की बरसात, मेरी माँ से ऊंचे स्वर में कभी न करना बात। और इस गीत की अंतिम पंक्तियाँ आप सभी तक पहुँचाती हूँ कि माँ कठोर कुछ कह भी दे तो दिल से नहीं लगाना, माँ कठोर कुछ कह भी दे तो दिल से नहीं लगाना, नेह और संयम के तरु को अंतस में उपजाना। माँ कठोर कुछ कह भी दे तो दिल से नहीं लगाना, नेह और संयम के तरु को अंतस में उपजाना, और प्रीतपूर्ण व्यवहारिक जल से, प्रीतिपूर्ण व्यवहारिक जल से रिश्ते हरित बनाना, प्रीतपूर्ण व्यवहारिक जल से रिश्ते हरित बनाना, और घर आंगन में हंसी खुशी के अगणित पुष्प खिलाना, और ध्यान हमेशा रखना माँ का, ध्यान हमेशा रखना माँ का, दिन हो या फिर रात, मेरी माँ से ऊंचे स्वर में कभी न करना बात, मेरी माँ से ऊंचे स्वर में कभी न करना बात। वंस मोर। एहसान किसी के भी उठाने नहीं आते, एहसान किसी के भी उठाने नहीं आते, खुददार की बाजू को बहाने नहीं आते, खुददार की बाजू को बहाने नहीं आते। वो लोग मुहाफिज हैं कबीले के हमारे, वो लोग मुहाफिज हैं कबीले के हमारे, तरकश के जिन्हें तीर चलाने नहीं आते, तरकश के जिन्हें तीर चलाने नहीं आते। आखिरी शेर,
नफरत का असर देश के बच्चों पे हुआ है, नफरत का असर देश के बच्चों पे हुआ है। वो घर से मेरे गेंद उठाने नहीं आते, वो घर से मेरे गेंद उठाने नहीं आते। देश गीत की अगली कुछ पंक्तियाँ। करे याद मिलकर के उनकी कुर्बानी, लुटा दी जिन्होंने थी अपनी जवानी। करे याद मिलकर के उनकी कुर्बानी, लुटा दी जिन्होंने थी अपनी जवानी। हिंदोस्तां की है ये कहानी, हिंदोस्तां की है ये कहानी। अशफाक बिस्मिल वतन के दीवाने, निकल कर के आए थे गर्दन कटाने। वतन की शमा पर भगत सिंह शेखर, गए जल थे बनकर शमा के परवाने। जिदें इनकी थी कुछ बड़ी ही दीवानी, हिंदोस्तां की है ये कहानी, हिंदोस्तां की है ये कहानी, हिंदोस्तां की है ये कहानी। पड़ी जब वतन को लहू की ज़रूरत, गंगा बहा दी देखा न मूरत। पड़ी जब वतन को लहू की ज़रूरत, गंगा बहा दी देखा न मूरत। खुद को मिटा कर करी पासबानी, खुद को मिटा कर करी पासबानी। हिंदोस्तां की है ये कहानी, हिंदोस्तां की है ये कहानी, हिंदोस्तां की है ये कहानी। Once more. पिछले 10 सालों में जो गांव था और अभी जो गांव है, उसमें क्या अंतर है और क्या बदलाव है, वो मैं आपको अपनी कविता मेरा गांव अब उदास रहता है के माध्यम से बताती हूँ। कि लड़के जितने भी थे मेरे गांव में, जो बैठते थे दोपहर को आम की छाँव में, बड़ी रौनक हुआ करती थी जिनसे घर में, वो सब के सब चले गए शहर में। ऐसा नहीं कि रहने को मकान नहीं था, ऐसा नहीं कि रहने को मकान नहीं था, बस यहाँ रोटी का इंतज़ाम नहीं था, बस यहाँ रोटी का इंतज़ाम नहीं था। हास परिहास का आम तौर पर उपवास रहता है, मेरा गांव अब उदास रहता है, मेरा गांव अब उदास रहता है। बाबूजी ठंड में सिकुड़े और पसीने में नहाए थे, तब जाकर किसी तरह 3 कमरे बनवाए थे। अब तीनों कमरे खाली हैं, मैदान बेजान है, छतें अकेली हैं, गलियां वीरान हैं। माँ का शरीर भी घुटनों पर भारी है, माँ का शरीर भी घुटनों पर भारी है। पिता को हार्ट और डायबिटीज़ की बीमारी है, पिता को हार्ट और डायबिटीज़ की बीमारी है। माँ बाप का अपने ही घर में वनवास रहता है, मेरा गांव अब उदास रहता है। और आज की विडंबना देखिए कि गांव की स्थिति क्या है, कि छत से बतियाते पंखे, दीवारें और जाले हैं। कुछ मकानों पर तो कई वर्षों से ताले हैं। बेटियों को ब्याह दिया गया, ससुराल चली गई। दिवाली की छुरछुरी होली का गुलाल चली गई, दिवाली की छुरछुरी होली का गुलाल चली गई। मोहल्ले में जाओ जरा झांको किसी कपाट पर, अकेले मिलेंगे बाबूजी किसी कुर्सी किसी खाट पर, अकेले मिलेंगे बाबूजी किसी कुर्सी किसी खाट पर। सावन के झूले उतर गए, सावन के झूले उतर गए, भादों भी निराश रहता है, मेरा गांव अब उदास रहता है। और अंतिम बंद सुनिएगा कि गांव के लड़के जब शहर में कमाने चले जाते हैं, कि कबड्डी, वॉलीबॉल, अंताक्षरी
की वो बात नहीं रही। कबड्डी, वॉलीबॉल, अंताक्षरी सब वक्त की तह में दब गए। हमारे गांव के लड़के कमाने अहमदाबाद जब गए। दालान में बैठे बुजुर्ग भी स्वर्ग सिधार गए। जो जीत गए थे मुश्किलों से वो बीमारियों से हार गए। जो जीत गए थे मुश्किलों से वो बीमारियों से हार गए। ये अंधी दौड़ तरक्कियों की गांव सूना कर गई। ये अंधी दौड़ तरक्कियों की गांव सूना कर गई। खालीपन का घाव अब तो दोगुना कर गई। खालीपन का घाव अब तो दोगुना कर गई। जाने वाले चले गए अंकिता, जाने वाले चले गए अंकिता। कहाँ कौन अनायास रहता है, मेरा गांव अब उदास रहता है, मेरा गांव अब उदास रहता है। जन्म मिले जब जब मुझको यही अयोध्या धाम हो। बाजुओं में हो बजरंगबली और हृदय में जय श्री राम हो। बाजुओं में हो बजरंगबली और हृदय में जय श्री राम हो। दुनिया देखूं पग पग टहलूं, पूरा विश्व भ्रमण करूं। दुनिया देखूं पग पग टहलूं, पूरा विश्व भ्रमण करूं। किंतु अंत समय जब भी आए यही अंतिम विश्राम है।